दुनिया की लीडिंग कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ने गेमिंग पब्लिशर एक्टिविजन ब्लिजार्ड को 5 लाख करोड़ रुपए में खरीद लिया है। इस डील से माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की गेमिंग प्लेटफॉर्म निंटेंडो कंपनी से भी ज्यादा बड़ी बन सकती है। कैंडी क्रश, COD एंड ओवरवॉच जैसी गेम एक्टिविजन ब्लिजार्ड ने बनाई थी। एंड भी बोल रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट ये गेमिंग प्लेटफॉर्म खरीदकर अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। दूसरी तरफ ये भी चिंता जताई जा रही है कि अगर माइक्रोसॉफ्ट ने गेमिंग प्लेटफॉर्म ये खरीद लिया तो एक्टिविजन ब्लिजार्ड ने बनाई हुई गेमों को शायद रिस्ट्रिक्शन ला सकता है।